हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों ये पोलो डीजल गाड़ी है। इसमें ट्रैक्टर मिस कर रहा है। इसके हीटर वाली लाइट ब्लिंक कर रही है और आरपीएम भी 1200-1300 हो गया है। इसमें जैसे ही ब्रेक दबाएंगे तो आरपीएम डाउन हो जाएंगे और इंजन वाइब्रेशन करेगा। इंजन वाइब्रेशन करने लगेगा बहुत ज़्यादा। इसका एक इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है, तो सेफ मोड में जाने की वजह से इसका आरपीएम बढ़ जाते हैं। इसके सिलेंडर स्कैनिंग किया 70 PS70 प्रो से एक्स टूल, तो उसमें 2 नंबर सिलेंडर मिसफायर डिटेक्ट कर रहा है सर्किट का। तो इसका चेक करेंगे। इसका कपलर जो मैंने देखा ध्यान से देखने से पता लगा कि इसका जो कपलर है वो अपनी जगह से थोड़ा पीछे हट गया है। ये देखो, ये दोस्तों, ये कपलर दूसरे कपलर से थोड़ा पीछे है। ठीक है, इसको लगाएंगे। इसकी वजह से इंजन जो हमारा वाइब्रेशन कर रहा है और फॉल्ट भी क्लियर नहीं हो रहा है। फॉल्ट करंट में बता रहा है। 2 नंबर इंजेक्टर एक्टिव स्टेटस है। सिलेंडर नंबर 2 इंजेक्टर सर्किट। ओके, तो इंजन हमारा वाइब्रेशन कर रहा है बहुत ज़्यादा। ये देखो दोस्तों, ये वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा कर रहा है। तो ब्रेक पे, ये देखो पूरी गाड़ी हिल रही है। ब्रेक पे पैर रखा हुआ है और देखो वाइब्रेशन कर रहा है, पूरी गाड़ी हिल रही है। मेरा हाथ भी ऐसे वाइब्रेशन कर रहा है, गाड़ी पूरी वाइब्रेशन कर रही है। ये सेफ मोड में चली जाती है। कंपनी ने इसमें सॉफ्टवेयर ऐड किया होता है कि इंजन को और ज़्यादा कंपोनेंट को नुकसान ना हो, कि आरपीएम अपने आप बढ़ जाते हैं। इसके इंजेक्टर में प्रॉब्लम है, इंजेक्टर कपलर में। कपलर पीछे करेंगे तो कपलर पीछे की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। ये जैसे ही ब्रेक पे पैर रखते हैं तो इंजन वाइब्रेशन करने लगता है। ब्रेक से पैर उठा लेते हैं तो इंजन हाई आरपीएम पे चला जाता है। इसकी कपलर में प्रॉब्लम है, तो वो करके सेट हो जाएगी। थैंक यू।